Hello, friends. Welcome back again on the I Have a Vision Academy YouTube channel. In short, I Have Academy. So, we are discussing the tertiary winds or the local winds. I have started the local winds. I have given you one of the subtypes of the local winds, that is on basis of topology. And in today's class, we will be discussing the second subtype, that is due to geographical region. So, in that particular thing, we will be studying the two types of local winds. The first is warm wind and the second is the cold winds. But before jumping to this particular section, एक छोटी सी पिछले क्लास में मॉनसून की क्लास में गड़बड़ हो गई थी. मैंने नीचे आपको लिख के बता दिया था. वो छोटी सी गड़बड़ क्या थी, देखिए. पूरा कंसेप्ट बिल्कुल सही था, आपको वापस जाके देखने की कहीं ज़रूरत नहीं है. दिक्कत कहाँ थी? यस, द हीटिंग अप ऑफ तिब्बतन प्लाटू. तो हीटिंग में क्या दिक्कत थी, जो मैंने डायग्राम बताया था, दिमाग में ऐसा चलता है हाँ यार कुछ तो गड़बड़ हो रही है, बिकॉज साइक्लोन्स इन द नदर्न हेमिस्फीयर हैव द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो ये क्लॉकवाइज क्यों आ रहा है यहाँ? तो क्लॉकवाइज गलत आ रहा था. थोड़ा सा उसमें क्या डिफरेंस है, देखिए. वी आर टॉकिंग अबाउट द एयर विच इज एट द अपर एटमोसफियर. All the things that I have told you, because we were discussing the jet stream at that period of time. But the low pressure condition that I am talking about was at the ground at Tibetan Plateau. और हमने कहाँ मोड़ दी जेट स्ट्रीम? यस, ग्राउंड के रिलेशन में हमने जेट स्ट्रीम मोड़ दी. तो बस यही थोड़ी सी गलती थी. तो उसमें क्या दिक्कत हुई, वापस जल्दी से बना के दिखा देते हैं. So this was our India. Was क्यों is our India. आप भी देख लोगे वापस जल्दी से क्या कॉन्सेप्ट है. The ITCZ is at, yes, foothills of Himalaya. Why? Because the ITCZ will shift with the apparent movement of the sun, and sun is at Tropic of Cancer. So ITCZ यहाँ शिफ्ट हो चुका है. तो ITCZ वहाँ शिफ्ट हो गया, तो मतलब we have developed low pressure center, and here is our Tibetan Plateau, which is the highest plateau in the world. So I have told you the two simultaneous thing will be happening. The first is the gradual heating of Peninsula India from its peninsula up till the foothills of the Himalaya, and the second simultaneous thing is the heating of the Tibetan Plateau. तो देखिए कल मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था at the ground there is low pressure, so it is correct. But we are talking about the upper atmosphere. So if at ground, ये हम कंसेप्ट पढ़ेंगे साइक्लोन्स में. इफ एट ग्राउंड देयर इज लो प्रेशर, इसका मतलब अपर में हाई प्रेशर हो जाएगा, उसी के जस्ट अपर में. क्यों? लो प्रेशर विल सक एयर, द सक्शन ऑफ एयर. सो नाउ द एयर विल राइज, टकराई एंड इट विल राइज. तो देखिए ऊपर क्या हो रहा है, the winds are going outwards. It means there is a high pressure zone in this upper atmosphere. So जहाँ भी नीचे लो एटमोसफियर है ग्राउंड पे, तो अपर एटमोसफियर की क्या हो जाएगा, वहाँ हाई प्रेशर हो जाएगा. सो यही कंसेप्ट है, ये हम साइक्लोन्स में पढ़ेंगे, बट इतना डीप में ना जाके. द हीटिंग ऑफ द तिब्बतन प्लाटू क्रिएट्स अ लो प्रेशर एट द ग्राउंड लेवल, बट ऊपर ही जस्ट अबाउ दिस लो प्रेशर in the upper atmosphere we are having the high pressure, and in the high pressure
अगर ये हाई प्रेशर है तो विंड्स बाहर जाती हैं, क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड ट्रैवल करती है। तो कहीं लो प्रेशर है सो देयर विल बी सक्शन ऑफ विंड्स फ्रॉम ऑल द साइड्स, इफ देयर इज अ हाई प्रेशर देयर विल बी डाइवर्जन ऑफ विंड्स इन ऑल द डायरेक्शंस। सो ये हाई प्रेशर है सो विंड्स आर डाइवर्जिंग और there is a centrifugal force. Now in the northern hemisphere the Coriolis force is affecting to turn this in right. So हमको राइट में मोड़ना है, सो ये रहा राइट। तो कैसे हो गया? सो ये मैंने जो कल डायग्राम बनाया था वो यहाँ बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारा साइक्लोन नहीं है, बट ऐसे ही हम साइक्लोन की डायरेक्शन सीखेंगे। दिस इज द एयर सर्कुलेशन एट द अपर एटमॉस्फेयर एंड दिस इज नॉट अ साइक्लोन। तो अब ऊपर तिब्बतन प्लाटू के ग्राउंड में नहीं, उसके ऊपर अपर एटमॉस्फेयर में हमारे पास ये वाला डायग्राम है। सो एंड आई हैव टोल्ड यू नाउ दैट जेट स्ट्रीम पार्ट इज दिस आई जेट स्ट्रीम, जो कि हमारी थी आइडियली द वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम, वेस्ट से आ रही है तो ये वेस्टर्ली थी, बट एज ITCZ हैज बीन शिफ्टेड अप टिल द फुटहिल्स ऑफ द हिमालयाज, तो the whole jet stream with the apparent movement of the sun will shift to the north of the Himalayas. Hence the southern part of the westerly jet stream will disappear. तो ये क्या होगी? ये वाला सर्कल यहाँ घुमा के नीचे फेंकेगा इसे, so it will become the easterly jet stream. So this is non-permanent easterly jet stream or Somalian jet stream, and this is the westerly jet stream. सो ये था पूरा कंसेप्ट, ये आपको समझ में आ गया। हमारा डायग्राम सही था बट द एक्सप्लेनेशन हैज़ सम लूप होल्स जो कि मैंने आज कवर कर दिए। और ये बहुत ही आसान है, आप खुद ही बनाओगे साइक्लोन, देखना इतनी अच्छी तरीके से आपको समझ आ जाएगी सारी चीज़ें। If you got a good grasp of these concepts in geography, so a 50% portion में you have done rectification, and now onwards there is no rectification involved, only concepts involved. So whenever you will study this cyclones and all the things, you will create cyclones, you will give direction on your based on your concepts only. अगर आपको याद भी नहीं है so आप उधर ही एग्जाम हॉल में बैठ के बनाओगे और आपको पता चल जाएगी डायरेक्शंस। आपको ये सब याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि साइक्लोन्स की डायरेक्शन इन द नदर हेमिस्फीयर इज एंटी क्लॉकवाइज एंड एंटी साइक्लोन्स की क्लॉकवाइज, ये सब याद करने की कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। सो नाउ वी आर जंपिंग टू द सेकंड कैटेगरी ऑफ द लोकल विंड्स और टर्शरी विंड्स विच इज़ एट बेसिस ऑफ जोग्राफिकल फैक्टर्स। सो हेयर वी विल स्टडी टू थिंग्स, वार्म एंड कोल्ड विंड्स। सो जल्दी से बना लेते हैं क्या पूरा वर्ल्ड मैप। बन गया नॉर्थ अमेरिका एंड साउथ अमेरिका। अब हमें बनाना है अफ्रीका। ये अफ्रीका में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, बट आज सही बनाएंगे हम। आज अच्छा मैप बनना है थोड़ा।
कुछ ज़्यादा ही अच्छा मैप बन गया आज। तो एन्जॉय द पिकासो ड्राइंग। नाउ वी विल स्टार्ट द वार्म विंड्स एंड कोल्ड विंड्स। So now starting from the warm winds, this is Rockies mountain range. Rockies की कॉर्डिलेरा है। ये कॉर्डिलेरा क्या होती है? Yes, the number of mountain ranges. So ये Rockies, these are Andes, this is Alps. Here in the northwestern part of African continent you will find Atlas and Anti-Atlas. यहाँ नीचे आपको ड्रैकन्सबर्ग माउंटेन मिलेंगे। ये बड़ा सा हमको सहारा डेजर्ट मिलेगा। सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें आपको बताते बताते मैंने आपको ऐसे बता रखी है बहुत सारी चीज़ें। यहाँ से नाइल नदी होगी। अच्छा, इन द प्रीवियस क्लासेस आई हैव टोल्ड यू, आपको बताया तो नहीं था, बट आई हैव आस्क्ड यू टू गो एंड सी द मैप ऑफ नाइल रिवर। सो देर आर 2 ब्रांचेज ऑफ नाइल रिवर. The blue Nile will originate from somewhere else, but the white Nile will originate from Lake Victoria. Lake Victoria is the eye of this rhino. ठीक है, तो देख लेना. And Lake Victoria is not the part of the Great African Rift Valley. Gibson Desert, the Great Australian Desert हमको यहाँ मिलेगा. तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं. बहुत ही मिसलेनियस चीज़ें बता रहा हूँ मैं आपको. Warm local winds. The first one we have is Chinook, or which is also known as snow eater. So in the westerly zone, the winds will travel in this direction. So these winds are coming to Rockies, and after descending from the Rockies, there is a increase in टेम्परेचर. क्यों? बिकॉज यहाँ से आ रही है, ऊपर चढ़ेंगी माउंटेन के, रॉकीज़ के, तो क्या होगा? यस, देयर विल बी द लोवरिंग ऑफ टेम्परेचर, एंड व्हेन दे विल डिसेंड ऑन द ईस्टर्न साइड ऑफ द रॉकीज़ द टेम्परेचर विल राइज. सो एज दीज विंड्स आर वेरी ड्राई, और ये कब हो रहा है सब चीज़ें? विंटर सीजन में. ठीक है. सो एज द विंड इज़ वेरी वार्म एंड ड्राई, तो ये सारी स्नो को वहाँ पिघला देती है, एंड दस दिस रीजन we can do agriculture in winter seasons also. So that's why the Chinook wind, this is the Chinook, is also known as snow eater. So where does the Chinook flow? Yes, on the eastern side of the Rockies. ठीक है, यहाँ से जहाँ से विंड आती है उस पर्टिकुलर पार्ट को बोलते हैं windward side of mountain. Windward टर्मिनोलॉजी है ज्योग्राफी की. एंड द अदर पोर्शन, उसको क्या बोलेंगे? द लीवर्ड. सो इफ यू आर टॉकिंग अबाउट ओरोग्राफिक रेनफॉल, ओरोग्राफिक रेनफॉल में हमारे यहाँ क्या हो रहा था? यस, देयर विल बी हैवी डाउनपोर ऑन द विंडवर्ड साइड ऑफ द माउंटेन्स, एंड ऑन द लीवर्ड साइड वी हैव सीन देयर इज अ ड्राई कंडीशन, है ना, कल देखा था हमने. सो वेयर डज द चिनूक और स्नो ईटर फ्लो? ऑन द ईस्टर्न साइड और लीवर्ड साइड ऑफ द रॉकीज. ये अच्छे से ध्यान रखना. द नेक्स्ट इज द फोइन. सो फोइन में क्या होगा? यहाँ से विंड आ रही थी, एल्प्स के ऊपर चढ़ेगी और फिर एल्प्स के नीचे उतर जाएगी. सो दिस इज द फोन वार्म विंड. तो ये भी यही प्रोसीजर अपनाएगी. एंड where does the phone flow? Yes, on the northern side of the Alps. और इसकी एप्लीकेशन क्या है? रियल टाइम एप्लीकेशन. यस, स्विट्जरलैंड इज ऑल्सो नोन एज क्लाइमेटिक ओएसिस. स्विट्जरलैंड इज डिफरेंट फ्रॉम दिस एंटायर यूरोप रीजन. वाई? बिकॉज ऑफ इट्स न्यूट्रल फॉरेन पॉलिसी. उसने अभी तक EU ज्वाइन नहीं किया. देखना जाके ये सब एक बार. The next is Doctor or Harmattan winds. So this Doctor or Harmattan winds will start
from the Sahara Desert. This is the Sahara Desert, and this is from where the equator passes. So at the equator, I have told you there is a continuous downpour, है ना? So in the equator there is continuous downpour. If I start talking about the vegetation of equatorial region, the two things I have told you, that the continuous cloud cover as well as the continuous throughout the year heavy downpour. But this throughout the year downpour will have two maximas, where at the equinoxes, because at the equinoxes the sun is at the equator. So पूरे साल में अगर आपको ग्राफ मिल जाए, मान लो यूपीएससी ने आपको ऐसा ग्राफ दे दिया और आपको ये रेनफॉल की पीक्स दिखाई है, so two things we can observe from here. There is two maximas in a year, and throughout the year there is some rainfall. So this has to be definitely equatorial region. तो आपको नीचे दे देंगे तीन चार चीज़ें. This is tropical region, this is equatorial region, this is टुंड्रा रीजन और दिस इज ट्रॉपिकल डेसिडियस. तो कुछ भी दे सकते हैं आपको. दिस इज द इक्वेटोरियल रीजन. अंडरस्टूड. अगर आपको बीच में 4 मंथ्स में मैक्सिमा दे दिया तो yes, in the previous classes the most important topic that we have studied is the Indian monsoon. So that is the tropical monsoon. The maximum rainfall happens in the 4 months throughout the year. So this Dr. wind or Harmattan wind will start from here, and this is the equatorial region. So in the equatorial region there is the continuous downpour, hence the humidity. So there is very less population living in the equatorial region, but कुछ tribes अफ्रीका में अभी भी रह रही हैं, and this humid nature is बहुत ही बेकार है. ये किसके लिए? ह्यूमंस के लिए भी, एनिमल्स के लिए, सबके लिए. ठीक है. So this hyper arid wind that has its origin from the Sahara Desert will travel to the south western part of the Africa continent, and hence it will absorb all the humidity from the air. So the weather will be much pleasant to live. So that's why this is also known as doctor winds. It is stitching something, it is curing something. What is it curing? Yes, the humid nature. So ये है हमारे पास डॉक्टर और हर्मटन विंड्स. चलो नीचे तो हमने देख लिया. अब एक ऐसी विंड है जो ऊपर जाएगी, विच इज कॉल्ड सिरोको और ब्लड रेन, या द सेकेंड नेम इज और पेट नेम इज ब्लड रेन. व्हाई इट इज कॉल्ड ब्लड रेन? देखिए, the Sirocco wind will originate from Sahara Desert only, and it will travel towards the north. As it has its origin from the Sahara Desert, so the wind is hyper arid as well as it is dusty wind. Why? Because the particles of sand it will carry with itself. बीच में हमारे पास आ गया मेडिटेरेनियन सी. सो जहाँ भी सी आ गया और उसके ऊपर से अगर हवा फ्लो हो रही है, सो द एयर विल पिक अप सम मॉइस्चर, and hence it will cause a heavy downpour in the Italy, Greece and Turkey part. So the heavy downpour plus the sands, and that too from Sahara Desert, it means red in color, and that's why the blood rain. Understood? So ये वहाँ की जो विटिकल्चर इंडस्ट्री है, जो ग्रेप्स की इंडस्ट्री है, उसको तबाह कर देती है ये पर्टिकुलर हैवी डाउनपोर और ब्लड रेन. So these are the local movements. The first is Chinook और Snow Eater. कहाँ पाई जाती है? Yes, नॉर्दर्न और नॉर्थ अमेरिका में. कहाँ फ्लो होती है? On the eastern side of the Rockies. The second is the the Föhn will blow on the northern sides of the Alps, Switzerland climatic oasis. The third is the Doctor or Harmattan winds. It is curing something. What is it curing? Yes, the humid nature of the equatorial region. So it will cause the weather to be more pleasant by absorbing the humidity from the air. So equatorial belt में Doctor या Harmattan winds बहती है. स्टार्ट कहाँ से होती है? सहारा डेजर्ट से. तो Doctor winds is going to south. Yet another wind has its origin in the Sahara Desert, and it will travel towards north.
as it has its origin from Sahara Desert. It is hyper arid, as well as the dust particles, the sand particles, it will take it with it, and hence we will encounter Mediterranean Ocean. From the Mediterranean Ocean, it will absorb the moisture or humidity, and hence causing heavy downpour in the southern Europe as well as Turkey, hence destroying the agriculture or particularly viticulture industry over there. So these are all the warm winds. Now we will jump to the cold winds. The first one is the Mistral. So I have told you that two rivers are famous. The first one is Rhine. वैसे यहाँ बननी चाहिए थी राइन रिवर, क्योंकि शायद से पेरिस नहीं, पेरिस तो सीन नदी के आसपास है, ठीक है. राइन रिवर गोइंग इन द नॉर्थ सी, एंड द सेकंड इज द रोन रिवर. सो दिस इज द रोन रिवर, एंड द विंड दैट आई एम टॉकिंग अबाउट इज मिस्ट्राल. तो मिस्ट्राल इज द कोल्ड विंड, एंड दिस मिस्ट्राल विल एंटर द वैली ऑफ दिस रोन रिवर. सो देयर इज अ नैरो पैसेज, द विंड स्पीड विल इंक्रीज रीचिंग अप टू 120 किलोमीटर पर आवर. So it is very deadly wind. Rhone will join the Mediterranean Sea. तो सदर्न यूरोप में ये थोड़ी खलबली मचा देती है विंटर सीजन में. सो दिस इज वन थिंग. द सेकेंड थिंग इज द ब्लिजार्ड. सो ब्लिजार्ड विल ऑकर इन पोल एरियाज. तो यहाँ कहीं पोल होंगे तो उसके एरियाज में फ्लो होती है. बट वी कैन सी दैट देर इज नो ईस्ट वेस्ट माउंटेन रेंजेस ओवर हेयर. We have Himalayas over here, so that's why Himalayas will act as a barrier and stops all the cold winds from entering into the northern India. But the same is not the case with the North America. There is no eastward extent of the any mountain range, so that's why these blizzards will enter into the Canada as well as the USA region. तो ये जहाँ से यहाँ आती हैं तो ये कहाँ तक पहुँच जाती हैं, सदर्न स्टेट्स ऑफ यूएसए को भी बहुत जल्दी डिस्ट्रॉय कर देती हैं. एंड दीज आर वेरी वेरी तेज विंड्स, वेरी स्पीडी विंड्स, वेरी कोल्ड विंड्स. सो दिस पर्टिकुलर विंड विल डिस्ट्रॉय एवरीथिंग. कम्युनिकेशन लाइन्स, रोड्स, थिक स्नो कवर, ऑल जितनी भी आप बुरी चीज़ें सोच सकते हो, दैट इज दिस थिंग. द लास्ट वन इज द बोरा बोरा. ओपन योर एटलसेस, सी द मैप ऑफ इटली. तो इटली के आपको राइट साइड में थोड़ा सा दिखेगा एड्रियाटिक सी. इटली के राइट साइड में क्या है, एड्रियाटिक सी. ग्रीस के राइट साइड में क्या है, एजियन सी. तो ये भी अपने माइंड में रखिए. दिस इज एड्रियाटिक सी. सो यहाँ से कहीं से ये बोरा बोरा उठेगी और क्या करेगी, इट विल टेक द मॉइस्चर फ्रॉम दिस एड्रियाटिक सी एंड डू अ हैवी स्नोफॉल इन द इटली. बहुत ही ज़्यादा हैवी स्नोफॉल करेगी इटली में. अंडरस्टूड. सो दिस इज येट अनदर द कोल्ड विंड्स, दैट इज द बोरा बोरा. एक मैंने मिस्ट्राल बता दी, रोन वैली में फ्लो करती है एंड बहुत ही डेंजरस है. एक मैंने ब्लिज़ार्ड बता दी. सो दीज आर ऑल द वार्म एज वेल एज कोल्ड विंड्स. अब हम एक बार जल्दी से देख लेते हैं द एयर और प्रेशर बेल्ट्स. इन द विंड सेक्शन आई हैव ऑल्सो टोल्ड यू एंड फैमिलराइज्ड विद यू द प्रेशर बेल्ट्स. तो आज की क्लास बहुत ही आसान होने वाली है. इसमें और कुछ बताना है, ये थोड़ा सा पार्ट है, वैसे तो आप इसको यू कैन कवर इट फ्रॉम जीसी लियोंग. देखिए वी हैव द इक्वेटोरियल रीजन. मैंने इक्वेटोरियल रीजन की आपको थोड़ी करेक्टरिस्टिक्स बताई हैं कि क्लाउड कवर होता है थ्रू आउट द ईयर, रेनफॉल होती है, टू मैक्सिमाज होते हैं अगर हम ग्राफ में शो करें, बट द रेनफॉल इज थ्रू आउट द ईयर. दीज टू मैक्सिमाज डिनोट्स द इक्विनॉक्सेस, द ऑटम और वर्नल इक्विनॉक्स एज वेल एज द स्प्रिंग इक्विनॉक्स. तो वो रिप्रेजेंट करती है द सन इज एट इक्वेटर, सो दैट्स वाई द हैवी डाउनपोर. मोर ओवर द फॉरेस्ट आर वेरी लग्जूरियस. ट्रॉपिकल जो फॉरेस्ट होता है, इक्वेटोरियल फॉरेस्ट होते हैं, ट्रॉपिकल नहीं, इक्वेटोरियल जो फॉरेस्ट होते हैं, दे आर वेरी डेंस. लाइक इफ आई कैन गिव यू द एग्जांपल ऑफ दिस अमेजोन फॉरेस्ट. अमेजोन ही है ना वैसे,
पता नहीं, रिवाइज नहीं किया, पर मेरे हिसाब से शायद से अमेजोन फॉरेस्ट ही है। देन हैवी फॉरेस्ट कवर हेयर, देन हैवी फॉरेस्ट कवर इन सदर्न अफ्रीका, मिडल में यहाँ बहुत ही है, ऊपर तो सारा डेजर्ट आ जाता है। सो दीज इक्वेटोरियल फॉरेस्ट आर एक्टिंग एज लंग्स ऑफ होल ऑफ द अर्थ। क्यों? बिकॉज मोर नंबर ऑफ फॉरेस्ट, more carbon is sequestered or taken by these trees and hence less number of global greenhouse gases in the environment। तो दो चीज़ चेक हो गई, पॉल्यूशन चेक हो गया एज वेल एज जो टेम्परेचर है वो भी अर्थ का कम हो गया। सो दैट्स वाई वी आर एडवाइज टू ग्रो मोर एंड मोर नंबर ऑफ ट्रीज। द येट अनदर थिंग इज दैट फॉरेस्ट विल बी स्ट्रेटिफाइड in this particular equatorial region। There will be tall trees, then there will be medium, then short, and then we have shrubs, but we don't have the undergrowth। What is the undergrowth? आपने बहुत बार मूवीज में देखा होगा, नीचे बेलें हैं और कुछ छोटे छोटे प्लांट्स, ग्रासेस उगे हुए हैं। सो ये सब को बोलते हैं अंडरग्रोथ, एंड वी डोंट फाइंड एनी अंडरग्रोथ इन द इक्वेटोरियल रीजन, बट देयर इज अ कंसेप्चुअल थिंग रिगार्डिंग दिस the undergrowth। क्यों नहीं है undergrowth? Because the sunlight, the forest is so dense, the canopy of the forest is so dense that the sunlight can't be able to penetrate deep inside to the ground। So that's why we don't find any undergrowth in these equatorial kind of forest। So what about these shrubs or creepers? So तभी इन्होंने adaptive measure किया plants ने, and they are adapted to creep onto the ट्रंक्स ऑफ अदर टॉल ट्रीज, और क्या करते हैं वो ऊपर जाके लेते हैं सनलाइट। अंडरस्टूड? तो हमें क्रीपर्स मिल जाते हैं इधर। स्ट्रेटिफाइड फॉरेस्ट मैंने बता दिया, एंड दीज आर काइंड ऑफ मिक्स फॉरेस्ट। इसमें आपको ऐसा नहीं है कि एक ही प्रजाति ट्री की मिल जाएगी। जैसे अगर हम कहाँ चले जाएँ, टेम्परेट रीजन में चले जाएँ, तो देयर वी विल फाइंड सॉफ्टवुड ट्रीज, बट इन द इक्वेटोरियल रीजन वी विल फाइंड हार्डवुड ट्रीज, एंड इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन ऑफ दिस डेंस फॉरेस्ट इज़ नॉट पॉसिबल। क्यों? हमको चाहिए, मान लीजिए बरगद के पेड़ चाहिए, गलत एग्जांपल है, पर मान लीजिए वी हैव टू कट द बनियान ट्रीज। सो एक बनियान ट्री दिखा, हमने काट दिया, अब हमें 4-5 नीम के दिखेंगे, फिर 4-5 मैंगो के दिखेंगे, फिर 4-5 और भी कोई इबोनी दिख जाएंगे हमें। सो ये दिक्कत आती है। डेट्स वाई दीज फॉरेस्ट कैन नॉट बी इकोनॉमिकली एक्सप्लॉयटेड। तो कौन से होते हैं? यस, द टेम्परेट रीजन में जो सॉफ्टवुड ट्रीज होते हैं वो हमको गुच्छे में, बंडल्स में खड़े हुए मिलते हैं। सो डेट्स वाई द लंबर जैकिंग जॉब इज़ क्वाइट प्रोमिनेंट इन द यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका। इंडिया में नहीं है। क्यों? हार्डवुड ट्रीज। यही सब आपको देखने को मिलेगा जीसी लियोंग में। सब कंसेप्ट के ऊपर है, ऐसे कोई मैंने रटी नहीं चीज़ें, बट छोटी छोटी चीज़ें अगर आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी आ जाती है तो आप कर लोगे। द येट अनदर थिंग इज द मेडिटेरेनियन रीजन। आई एम टॉकिंग अबाउट इन द प्रीवियस क्लासेस, द मेडिटेरेनियन काइंड ऑफ क्लाइमेट। तो हमें कहाँ कहाँ मिल जाता है? देखिए, आपको बता ही देता हूँ थोड़ा सा। ये थोड़ा सा कैलिफोर्निया रीजन में मिल जाएगा, मिडल ऑफ चिली में मिल जाएगा, चिली है ये कंट्री, तो मिडल ऑफ चिली में मिल जाएगा। ये पूरा मेडिटेरेनियन रीजन है, यहाँ हमें मेडिटेरेनियन काइंड ऑफ क्लाइमेट मिल जाएगा, और इधर मिल जाएगा थोड़ा। वाई? बिकॉज दिस इज इक्वेटर। तो जितना ऊपर मिलेगा उतना ही नीचे मिलना चाहिए। अब शायद से यहाँ मिलेगा या नहीं, यहाँ मेरे को डाउट है, यहाँ देख लेना आप, बट यहाँ तो मिलना ही मिलना है। सो दिस इज द मेडिटेरेनियन काइंड ऑफ क्लाइमेट। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई हैव टोल्ड यू, क्या बोला था? यस, देयर विल बी विंटर रेन इन द मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट। तो सनलाइट कहाँ है? समर्स में। रेन कहाँ है? पानी कहाँ है? विंटर में। सो हैंस द प्लांट्स ग्रोन इन दिस पर्टिकुलर एरिया क्या होंगे? वो हैव अ वेरी शॉर्ट लाइफ स्पैन, बिकॉज प्लांट्स नीड बोथ द सनलाइट एज वेल एज रेन साइमल्टेनियसली टू ग्रो इन अ प्रॉपर ट्री। बट the sunlight is providing in the summer season, the water has been provided in the winter season, so the lifespan of the plants or trees is very small. So hence this particular area has been dominated by the fruits, not vegetables, the fruits, and particularly the grapes. और grapes यहाँ के, yes, they can export the grapes, but the more profit they can generate is turning grapes into wines, hence the viticulture। so ये पूरा viticulture का सेक्शन है, जिसको मैंने अभी बताया कि ये ब्लड ड्रेन तबाह कर देती है। ठीक है।
तो इसमें विंटर रेन होती है। जैसे हमको डेजर्ट में ज़ेरोफाइटिक प्लांटेशन मिलता है, इसीलिए हम भी पढ़ते रहिए, आपको ये सारी टर्म्स पता चल जाएंगी। ज़ीरोफाइटिक प्लांटेशंस, द ज़ीरोफाइटिक ट्रीज आर ग्रोन वेयर देर इज़ लेस अमाउंट ऑफ वाटर, तो दे हैव सर्टेन डेवलपमेंट्स लाइक द ट्रंक ऑफ द ट्री विल बी वेरी सकेलेंट, एक थिक लेयर होगी पूरी प्लांट के ऊपर। टू रिड्यूस द ट्रांसपायरेशन द लीव्स आर रिड्यूस्ड इन साइज और इवन देर इज नो लीव्स, सो क्या मिलते हैं, कांटे। क्या आ गया दिमाग में, कैक्टस आ गया। सो दिस इज येट अनदर इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द ज़ीरोफाइटिक प्लांटेशन। एक और मेरे ध्यान में आ गई, क्या होती है, एज देर इज लेस अमाउंट ऑफ वाटर सो देर इज लोअर अमाउंट ऑफ ग्राउंड टेबल। अगर लोअर अमाउंट ऑफ ग्राउंड टेबल है तो रूट्स क्या होंगी, yes roots will be deep। मैनग्रोव्स की रूट क्या होती है, मैनग्रोव्स हैव द एम्पल अमाउंट ऑफ वाटर, सो इट हैज़ द एक्सटेंसिव रूट सिस्टम, बहुत फैला हुआ रहता है। बट इन द ज़ीरोफाइटिक प्लांटेशन वी हैव डीप रूट सिस्टम। सो दीज आर द स्मॉल थिंग्स दैट यूपीएससी कैन फ्रेम यू इन द स्टेटमेंट्स, और आपको यही चीज़ें पकड़नी है। सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट दिस Mediterranean region. So what has happened to make profit in this Mediterranean region? कैसे? By growing the grapes over there and turning into wines. That is viticulture industry. So all the natural forests are prone to be cut so that the agriculture or viticulture can be done over there. So अब क्या क्या हो रहा है? As the trees are cutting down, so there will be secondary vegetation that is growing in this particular area, and ये different नाम से प्रसिद्ध है, जैसे माले स्क्रब, यहाँ छपैरल या शपैरल जो भी बोलो आप, कैलिफोर्निया में शपैरल इन कैलिफोर्निया, माले स्क्रब वहाँ फ्रांस में मैक्वी, फ्रांस में हो गया मैक्वी, और इटली में एक और है मैकिया। सो दीज आर द 4। अगर कुछ गलत हो गया तो आपको नीचे सही दिख रहा होगा, मेरे को तो यही याद है। सो मैंने क्या बताया, ये सब मैंने किसके नाम बताए, और ये क्या यूपीएससी में आता है, यस दी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था जिसमें आपको कुछ मैच ऑफ द फॉलोइंग करना था, और उसमें से एक भी चीज़ कुछ नहीं पता थी, बट एक ही चीज़ पता थी, या तो शायद से मैक्वी दिया था फ्रांस का, या मैकिया दिया था इटली का, तो वही बस सही था, और 2 ओनली आंसर था उसका। तो आप देख लेना एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जाके। सो मैंने क्या बताया, व्हाट आर दीज नेम्स फॉर, एज to have the lucrative amount of profit in the Mediterranean region, the people over there are cutting down the natural forest and growing grapes as well as fruits over there. So जैसे जैसे ये एग्रीकल्चर बढ़ता जा रहा है तो मोर एंड मोर नेचुरल ट्रीज हैव बीन कट डाउन, एंड इन प्लेस ऑफ दिस नेचुरल कट डाउन नेचुरल ट्रीज देयर इज अ सेकेंडरी वेजिटेशन दैट हैज़ बीन ग्रोन। सो ये सेकेंडरी वेजिटेशन का नाम जो खुद से ही ग्रो हो रहा है उसका नाम है ये सारी चीज़, शपैरल इन कैलिफोर्निया, माले स्क्रब इन ऑस्ट्रेलिया, द मैक्वी इन फ्रांस एंड मैकिया इन इटली। अंडरस्टूड? चलो बहुत चीज़ बता दिया आज तो आपको। अब पढ़ लेते हैं ट्राई मेरिडोनियल सर्कुलेशन ऑफ एयर। नाम से इतना मुँह मत होइए, आपको समझ आ जाएगा अभी। इधर सेलुलर और जोड़ लेना,
ट्राई सेलुलर मेरिडोनियल एयर सर्कुलेशन। सारी चीज़ें पढ़ रखी है, आपको क्या ही बताऊँ, खुद ही बताओगे अब आप। हाँ जी बताइए, स्टार्ट करिए। बस भारी सा नाम दे दिया, ट्राई सेलुलर मेरिडोनियल एयर सर्कुलेशन। क्यों नाम दिया अभी समझ आ जाएगा। तो ये आपको सारी चीज़ें पता है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट एंड पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। 3 ऑफ देम आर डायनेमिकली क्रिएटेड, कौन कौन सी है, सॉरी 3 ऑफ देम आर थर्मली क्रिएटेड, कौन कौन सी है, मतलब विद द हीटिंग ऑफ द सन, कौन कौन सी है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट एंड द 2 polar high pressure belts, and rest of them are dynamically created, the 2 subtropical high pressure belts and the 2 subpolar low pressure belts। ये सब आपको पता है, तो ये क्यों पढ़ा रहा हूँ मैं। हाँ, एक 3 नाम आएंगे, सबसे पहला है हेडली, सेकंड है फेरल एंड थर्ड इज पोलर सेल। तो वही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। So this is the tricellular meridional circulation. The first one is the Hadley, the second one is the Farrell and third is the polar cell। जल्दी से सुन लीजिए, आपको सारी चीज़ें आती है, बस बताना स्टार्ट करता हूँ मैं। दिस इज इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। It is a thermally induced pressure belt. As there is high temperature, it means low pressure. Low pressure means air from both the hemisphere will get sucked into it. तो ये कौन सी एयर होती है, आप सबको पता है अब तो कौन सी एयर है ये, द ट्रेड विंड्स। तो ये है हमारे पास ट्रेड विंड्स। अब जैसे ही ट्रेड विंड्स हमारे पास आ गई, यही ये जो ऊपर है इसी को हम नीचे रेप्लिकेट करेंगे, क्योंकि दोनों एक ही तो चीज़ है। तो यहाँ पर एरोस बना लेना। क्या हुआ, एयर ट्रेड विंड्स फ्रॉम बोथ द हेमिस्फीयर विल गेट सक्ड इन टुवर्ड्स द लो सेंटर, देन दे विल कोलाइड विद ईच अदर एंड एक ही डायरेक्शन बची जाने के लिए ऊपर इन द एटमॉस्फेयर। सो ये जैसे ही कोलाइड कराएंगी ऊपर एटमॉस्फेयर में चली जाएंगी, और बोथ विल गो वन टू द नॉर्थ हेमिस्फीयर और टू द आर्कटिक एंड सेकंड वन टू द एंटार्क्टिक। आइडियली दिस पर्टिकुलर एयर will get subducted in the polar regions, but as it will ascend to 16 to 18 degree height in the troposphere, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, the height और the temperature of air will be much colder at equator और at poles। तो मैंने बताया था ट्रोपोस्फेयर की हाइट इक्वेटर पे है 16 से 18 डिग्री, एंड कंपैरिजन करें पोलर के साथ तो 10 to 12 डिग्री। सो ज़्यादा ऊपर जाएगा, ज़्यादा नॉर्मल लैप्स रेट होगा, इसका मतलब मोर ठंडा। सो टेम्परेचर विंड का एट द इक्वेटोरियल रीजन विल बी मच कोल्डर, अपर एटमॉस्फेयर की बात कर रहा हूँ मैं, इन कंपैरिजन टू द अपर एटमॉस्फेयर ऑफ पोलर रीजन्स। तो क्या हुआ, द एयर विल असेंड
एक जाएगी यहाँ जाके बैठनी चाहिए, दूसरी यहाँ जाके बैठनी चाहिए आइडियली, बट जैसे ही द एयर विल असेंड देयर विल बी द एप्लीकेशन ऑफ नॉर्मल लैप्स रेट और एनवायरमेंटल लैप्स रेट। इट मीन्स द एयर हैज़ बिकम कोल्ड एंड दस बिकम्स हैवी। सो ये कहाँ चली जाती है बैठने? यस 30 to 35 डिग्री पे ये बैठ जाती है जाके। अब जैसे ही वहाँ ये बैठ जाएगी, जैसे ही वहाँ ये बैठ जाएगी तो इसके वापस दो कंपोनेंट्स हो जाएंगे, एक बन जाएगी नीचे आके वेस्टर्ली और दूसरी बन जाएगी ट्रेड विंड्स। तो ये हमारा पूरा हेडली सेल पूरा कंप्लीट हो चुका है। क्या हुआ? ट्रेड विंड्स आई, ये ITCZ है, दोनों साइड से ट्रेड विंड्स आई लो प्रेशर में, ऊपर उठ गई, ये ऊपर उठ गई, ये जाके ऊपर से गई कहाँ? बैठ गई ये हमारा सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर जोन में। जैसे ही बैठी तो एक ऊपर चली जाएगी, एक वापस नीचे आएगी, जो वापस नीचे आई उसी को हमने अभी पढ़ा ट्रेड विंड्स, एंड दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू एंड हैंस वी हैव हेडली सेल। वापस दूसरी आर्म से स्टार्ट करते हैं। जो दो आर्म हमारे पास सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट पे आई, तो एक आर्म तो ट्रेड विंड्स बन गई, येट अनदर आर्म विल बिकम द वेस्टर्लीज। तो ये वेस्टर्लीज जाएंगी एंड ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ फ्रंट्स or temperate cyclones, due to the formation of fronts in the subpolar, कौन सा ये subpolar low pressure belt, due to the formation of fronts ये वापस ऊपर उठेगी वेस्टर्ली। ये जैसे ही वापस ऊपर उठेगी तो इसके दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक जाएगी पोलर पे बैठने, एक वापस आ जाएगी टू कंप्लीट द फेरल सेल। तो यही थी पूरी चीज़, और क्या है? तो हमारे पास पैरेलल सेल आ गया, इसको मिड लैटिट्यूडनल सेल भी बोलते हैं, ये थोड़ा वीक सेल है। द लास्ट इज द पोलर सेल। पोलर सेल में हमने क्या डिस्कस किया था? यस, एट द पोलर्स देयर विल बी हाई प्रेशर, हाई प्रेशर से तो लो प्रेशर पे जाएगी। तो यहाँ हाई प्रेशर था तो क्या हुआ? लो प्रेशर पे आई, ये सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है, लो प्रेशर पे आई। जैसे लो प्रेशर पे आई वहाँ से उसे वार्म वेस्टर्ली विंड्स मिली। कोल्ड पोलर विंड्स, वार्म westerly winds will cause the fronts as well as the convergence at the lower atmosphere and divergence at the upper atmosphere. So these are all the condition of fronts. Hence we only find fronts at the subpolar low pressure belt. तो ये विंड आई, क्या हुई? वेस्टर्ली से टकराई, फ्रंट्स बनाए, दोनों वापस ऊपर उठ गई। एक ने वापस पैरेलल सेल बना दिया और दूसरी ने पोलर सेल बना दिया बाय गेटिंग डिसेंडेड एट द पोल्स। सो दिस इज नथिंग कॉल्ड बट पोलर सेल। बट दीज सेल्स, जो मैंने इनकी आपको लोकेशंस बताए, दीज आर वेरी अपेरेंट इन नेचर। क्यों अपेरेंट इन नेचर है? यस, बिकॉज एज डेट ऑफ ITCZ दीज सेल्स विल ऑल्सो मूव विद द अपेरेंट मूवमेंट ऑफ द सन। अगर ये अपेरेंट मूवमेंट ऑफ द सन के साथ शिफ्ट हो रहे हैं तो दिक्कत क्या हो रही है? हाँ, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बट एक जगह दिक्कत आएगी। सम रीजन्स विच will come in the under the influence of both the Hadley cell as well as Farrell cell. It means some regions experience the trade winds as well as westerlies both. How it is possible? Mediterranean region जो मैंने अभी example दिया, yes, that is nothing called but this particular thing, the movement of the pressure belts. तो उसमें क्या होता है? एक टाइम पे तो ट्रेड विंड्स में आएगी जब सन इज एट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, the trade winds are blowing over there. Why? Because there is apparent movement of all the cells. So उस time the Mediterranean region or Mediterranean type of climate will come under the influence of this trade winds. तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे सन है, इसका मतलब समर्स है, समर्स है, और हमारे पास ट्रेड विंड्स बेल्ट का रीजन है मेडिटेरेनियन के पास। इट मीन्स विंड्स कहाँ से कहाँ ब्लो हो रही है? फ्रॉम लैंड टू द मेडिटेरेनियन सी, and hence there will be no rainfall. And now coming to the opposite, the sun is at tropic of Capricorn. So सन ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे है तो मतलब विंटर सीजन इन नदर्न हेमिस्फीयर, विंटर सीजन है, और ऊपर से द अपेरेंट शिफ्ट ऑफ प्रेशर बैंड्स टू द in the direction of the southward direction. So then the Mediterranean type of climate will come under the influence of these westerlies. अब ये westerlies है तो मेडिटेरेनियन से लैंड की तरफ, मेडिटेरेनियन सी से लैंड की तरफ हवा बह रही है। आप देख पा रहे होंगे, ये वीडियो बार बार देखिए, आपको कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएंगे। ठीक है, मैं बार बार समझाऊंगा, उसका कुछ फ़ायदा नहीं है, बट आपके में पास एक बार लॉजिक आ गया, खुद ही पॉज करके वीडियो अगर आप एक बार समझ पाए ना तो पूरा कंसेप्ट ही बहुत ही आसान है। तो सन है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे, इसका मतलब विंटर्स इन द विंटर्स इन द नदर्न हेमिस्फीयर, और ऊपर से मैंने बताया अपेरेंट मूवमेंट ऑफ द
प्रेशर बेल्ट्स with respect to the sun. इसका मतलब now the Mediterranean type of climate is under the influence of westerlies. So westerlies are flowing from Mediterranean Sea to the land. Hence the air is carrying some moisture and it will do a downpour in the Mediterranean region. तो ये है हमारा मेडिटेरियन का विंटर में बारिश। समझ में आ गया आपको बात? तो ये थे बहुत ही अच्छे कंसेप्ट्स जो कि मैंने आपको पहले ही बता रखे हैं। अब जितने भी कंसेप्ट्स आएंगे इन्हीं के कंटिन्यूशन आएंगे। साइक्लोन्स आप खुद से बनाना सीख जाओगे। ये छोटी छोटी बातें हैं जो मैंने आपको बताई, जैसे कोरियोलिस फोर्स कैसे याद रखना है, अपने आपको कहाँ बैठाना है कोरियोलिस फोर्स देखते हुए, बस इतना सब आप रिवाइज करते रहिए और बाकी तो बहुत आसान है ज्योग्राफी। सो टिल देन इफ योर कंसेप्ट्स आर गेटिंग क्लियर, प्लीज लाइक द वीडियो, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू अवर यूट्यूब चैनल। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।